Hello students, this is Lahiri Sir. Most of all, you know me. Those who don't or new entries, they will get to know me as we progress, right? Because I'm not going to waste my time introducing myself, right? Now, I'm here, I'm talking with you because of two reasons. One is, it has been a request from Honorable Principal Ma'am and Popli Sir that I should talk with the students of class 9th, 10th and 11th regarding social studies, right? So that's why I'm here. And the second reason is, it is always a pleasure talking with students, kids, right? Now, I'm not going to take any chapter per se today, but certain topics, you know. First and foremost is how to become a student. Now you might be thinking ki saab hum to class 9th mein pahunch gaye, 10th mein pahunch gaye, board de diya tab hume keh rahe hain ki hum student. Yes, this is the high time that you should understand how to become a student. So far what has happened is that you have followed a pattern, right? ये syllabus है, ये time है, ये chapter हैं, ये question answers हैं, इनको याद कर लेना है, आगे बढ़ना है, right? Study is much more than that. Knowledge is much more than that, right? So in order to become a good student, the thumb rule is start asking questions. When you will evaluate yourself in last 6-7 years, when have you asked a pertinent questions to a teacher, relative questions to a teacher, right? It is necessary, extremely necessary, because in order to become a nation, to be a great nation, we need to become a good citizen. And in order to become a good citizen, we need to ask questions, right? And how will you ask questions? When you will start developing that habit from class 9th, class 10th, class 11th in your classroom? As because we have not developed that habit, we don't ask questions. A democracy can survive only on pertinent and important questions. When we ask questions to the establishment, right? You will later, you will get to know. And especially girls, in all my interactions, whenever in my first classes, I used to take, I used to ask that, girls, do you like, which subject is the most boring one? And not 9 out of 10 would say, sir, social studies. You know, girls, you are digging a grave. Your own grave. You are jeopardizing your own career, your life at risk. You know why? Because, you know, I'm telling you a simple thing. When I was a kid and there used to be elections, I would ask my mother, mama, aap kisko vote doge? You know, she's a chemistry, master's in chemistry. She would say, बेटा जो पापा जिनको बोलेंगे उनको वोट दे देंगे. 30-35 साल पहले की बात बता रहा हूं मैं. एक पढ़े लिखे लेडी का ये सोच है, बिकॉज कि जब उनको सोशल स्टडीज पढ़ाया जा रहा था, उन्होंने भी यही कहा होगा कि बोरिंग सब्जेक्ट है, किसी तरह पढ़ो और आगे निकलो. सो उससे क्या हुआ, यू डू नॉट नो व्हाट इज हैपनिंग अराउंड, सोसाइटी कैसे चलता है, right? So how will you ask questions? When I say pertinent questions, what does it mean? It means all of you are going to go through constitution, right? Teacher says there are 395 articles. Then you can ask, sir, why 395, why not 400, why not 350? Not pertinent questions.
But when he says that India's constitution is the lengthiest, then you would ask why it is lengthiest. Then your teacher would reply that because India is the most diverse country. We have got immense plethora of issues. We have different castes, creeds, religions, communities, race, right? So you have to take all the groups into the consideration while making a constitution. That is the question and this is the answer. I'm just giving an example. And women, because why? You know, in India, girls, have you considered that your population, your percentage in population, 48.5 or 48.3% population, yani ki 930 ladkiyan hain 1000 purush mein, and aapka contribution, aap parliament mein aapka contribution 14.2% hai, labor force mein aapka contribution 27.2% hai, corporate mein aapka percentage 21%, yani ki entire society is aapke aadha आबादी आपके होने के बावजूद इंटायर सोसाइटी जो है रन किया जा रहा है मेल्स के द्वारा. सो देन व्हाट इज हैपनिंग, यू बिकॉज यू आर नॉट नोइंग योर राइट्स, योर ड्यूटीज, सो यू आर नॉट आस्किंग क्वेश्चंस. सो नाउ लेट्स कम बैक टू योर क्लासेस, दैट हाउ विल यू आस्क क्वेश्चंस. आई ऑलवेज यूज टू से, एंड देन पीपल, आई मीन स्टूडेंट्स यूज टू बुली मी बाय सेइंग दैट सर दिस इज, तो आपका that don't manufacture questions, don't do that. You can, asking questions is not an easy thing. At times I will ask you, ask me questions, you will be at a loss, what should I ask? You can ask questions only when you will read. So then thumb rule is, kal jo chapter padhaya jayega, uske do pages padh ke jaiye. Speaking of which, textbook. टेक्स्टबुक को आप गीता मान के चलिए, कुरान शरीफ मान के चलिए, बाइबल मान के चलिए, गुरु ग्रंथ साहिबा मान के चलिए. क्योंकि जब आप किताब के, कितने लोगों हैं आप लोगों ने सच में बुक्स के प्रीफेस ऑफ द बुक पढ़ा, आपने उस पेज को पढ़ा है. जब आप उस पेज को पढ़ेंगे तो देन यू विल सी कि हिंदुस्तान के जितने भी थिंक टैंक्स हैं, समझदार लोग हैं, उन सारे लोगों ने अपना दिमाग लगा के आपका 9th, 10th and 11th के बुक को बनाया है. आर दे फूल्स? तो क्यों हम स्किप करेंगे? इसका मतलब कि वर्ड, पहला वर्ड से लेकर चैप्टर के आखिरी वर्ड तक हमें एक एक लाइन को पढ़ना है और उसके लाइन को मतलब को समझना है, राइट? एंड आप देखेंगे डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स में, खासकर आप देखेंगे, अभी आप नए आए हैं 9th में, देखेंगे कि कॉर्नर में कार्टून्स दिए हुए हैं, हम उसको स्किप कर जाते हैं. अरे ये तो कार्टून से क्या मतलब हमारी पढ़ाई का, चलो चैप्टर बीच में पढ़ते हैं. डोंट डू दैट. आपको पता है, मैं सिंपल एक एग्जांपल देता हूँ. एक पेज को प्रिंट करने में जितना पैसा लगता है ना, उससे कहीं ज़्यादा पैसा लगता है उस छोटा का कलर्ड कार्टून को बनाने में. तो आर दे फूल्स दैट उस कार्टून को बनाया है? जिन्होंने भी पढ़ा है, आप अपने सीनियर से पूछिए कि वो कार्टून्स जो हैं कितने हेल्पफुल हैं, उसमें उन्नी मुन्नी दो कैरेक्टर्स हैं, राइट? वो आपस में बातें कर रहे हैं और वो पूरा पेज का जिस्ट उन दोनों की बातों के ऊपर, बिकॉज दे आर इंटरैक्टिंग, दे आर आस्किंग कंस्ट्रक्टिव क्वेश्चंस. गेटिंग माय पॉइंट? सो देन लाइन बाय लाइन पढ़िए, फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट थिंग इज, ठीक है? और व्हेन यू गो थ्रू, यू नो व्हाट, दिस इज हाई टाइम. आप सोचिए कि कितने स्कूल्स जो हैं ये इनिशिएटिव ले रहे हैं. अब इन दिनों शायद एक दो दिन में कुछ लोगों ने शुरू किया होगा, एलपीएस ने उस वक्त से सोचा, बिकॉज एलपीएस इज रियली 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 कंसर्न अबाउट, आई मीन इट्स स्टूडेंट्स, राइट? कि आपका एक भी दिन जो आप यहाँ घर में बैठे हुए हैं, आपका दिन बर्बाद ना जाए. और जो भी हम लोगों के बस में हो रहा है, वी आर, बिलीव यू मी, आपके फ्रेंड्स होंगे, आप उनसे पूछिए कि आई मीन आई एम नॉट गोइंग टू प्रमोट हियर, but this is a fact, reality. Day in and day out, teachers, principal ma'am, public sir, they are giving their 200% to make this time fruitful, right? तो जब वो कर रहे हैं, आपका क्या ड्यूटी बनता है? आप भी अपने टाइम को यूटिलाइज कीजिए, राइट? एंड
जो भी 11th के स्टूडेंट्स हैं, मैं उनसे ये कहता हूँ कि सपोज आपका सिलेबस में कॉन्स्टिट्यूशन है, राइट, तो कॉन्स्टिट्यूशन को समझ लीजिए कि आपका बेस है। उस कॉन्स्टिट्यूशन में आप उसके पीछे पड़ जाइए कि राइट ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन क्या है, फेडरलिज्म क्या है, ये फेडरलिज्म क्लास 10th में भी आएगा, हमारा सोसाइटी कैसे बना हुआ है, क्यों सोशल स्टडीज़ में जो है इन चार सब्जेक्ट्स को लिया गया, हिस्ट्री, डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स, इकोनॉमिक्स एंड ज्योग्राफी, तब आप देखेंगे सब के बीच में कनेक्शन है। मॉडर्न वर्ल्ड कैसे बना, इसकी इकोनॉमी कैसी है, आप इकोनॉमिक्स में देखेंगे 11th में, सॉरी, कि इंडियन ट्रेड, LPG जिसको बोलते हैं, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन क्या है, एंड मैं भूल जाता हूँ इजम्स, ये आपके टिप पे होने चाहिए कि प्लूरलिज्म क्या है। सारे बच्चों को कह रहा हूँ मैं, वंस एंड फॉर ऑल इन चीज़ों को क्लियर करिए कि प्लोरिस्ट सोसाइटी क्या होता है। सॉरी इफ आई एम स्टैमरिंग, आई एम नॉट इन द बेस्ट ऑफ माई हेल्थ, एनीवेज, प्लोरलिस्ट सोसाइटी क्या होता है, कैपिटलिज्म क्या होता है, मार्क्सिज्म क्या होता है, फ्रेडरिक एंगल कौन थे, कार्ल मार्क्स कौन थे, सोशलिज्म क्या होता है, हाउ इंडिया, कौन से थ्योरी पे पूरा हिंदुस्तान, पूरा वर्ल्ड चल रहा है, ये सारी चीज़ें आपको वंस एंड फॉर ऑल ये क्लियर करना चाहिए। ओनली देन यू विल बिकम अ वाइब्रेंट सिटीजन ऑफ अ वाइब्रेंट कंट्री, वाइब्रेंट डेमोक्रेसी। एंड 9th एंड 10th के स्टूडेंट्स को मैं एक बात बता रहा हूँ, ये खासकर डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स में बच्चे जो आप लोग 9th में आप लोग आए हो, उसको चैप्टर 1 जो शुरू हो रहा है डेमोक्रेसी, वाई डेमोक्रेसी, से लेकर 10th का जो आखिरी चैप्टर है वो जाके वहाँ पे ख़त्म होता है, इट इज़ इन कंटिन्यूशन, राइट। सो इस तरह से आप समझ सकते हैं कि एक चैप्टर को अगर आप स्किप कर जाएंगे या अगर आप उसको कैजुअली पढ़ लेंगे तो आप अपने लिए ही प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे, बेसिक्स आपके पीछे की चीज़ों को भूलते चले जाएंगे, पीछे आपका बेसिक बेस कमजोर हो जाएगा, आप आगे की चीज़ों को नहीं समझ पाएंगे। आई होप यू आर गेटिंग माई पॉइंट, राइट। एंड व्हेन आई से दैट, वो जो 40 मिनट्स है क्लासेस का, उसको मेक इट फ्रूटफुल, ऑलवेज मेक योर टीचर्स लाइफ अ बिट डिफिकल्ट, बट ना बाई नॉट मेकिंग नॉइजेज और डूइंग शेनानिगंस, शैतानी करके नहीं, बाई आस्किंग प्रोडक्टिव pertinent questions, और उसके लिए ज़रूरी है कि आपको टीचर्स को भी पता होना चाहिए कि हम आई कैनॉट जस्ट गेट अवे, कि आए एक तरफा कभी भी नहीं, जिस तरह से हम आए मुझे अच्छा नहीं लगता, आई लव इंटरेक्शंस, कि नीचे से क्वेश्चंस पूछें आप लोग, और आपके क्वेश्चंस, नन ऑफ योर क्वेश्चन शुड बी अनआंसर्ड व्हेन आई लीव द चेंबर, व्हेन योर टीचर्स लीव द चेंबर। ओके, हो सकता है कि उनको वो आपके जो शिक्षक हों उनको आज वो चीज़ नहीं पता है जो आपके मन में डाउट है, लेकिन यू जस्ट मेक इट श्योर कि वो आपको क्लियर करें, राइट। और वो सिलेबस से रिलेटेड होना चाहिए, कुछ भी इरेटिक नहीं पूछ दीजिएगा, ठीक है, जो आपके जेन्युइनली आपके प्रॉब्लम हो रहे हैं आपको समझ में, उसको बार बार पूछिए। कभी भी आप अपने आप अपने फादर के हार्ड अर्न मनी को वहाँ पे खर्च कर रहे हैं, सो मेक इट यूजफुल, रिमेंबर, राइट। आप ये मत सोचिए कि आप लास्ट बेंच में बैठे हुए हैं, जो अच्छे पढ़ने वाले लड़के हैं वो क्वेश्चन पूछ रहे हैं तो हम शर्म से हम कैसे पूछें, सॉरी आप ऐसा नहीं कीजिएगा, डोंट टच योर नोज़ एंड माउथ, नो, यू आर देयर फॉर योर डेवलपमेंट, योर प्रोग्रेस, रिमेंबर। सो अगर आपको लोग एग्जाम्स के दौरान भागते रहते थे, सर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थंब रूल बना लीजिए, जो आपको नहीं पता है वही इंपॉर्टेंट है, जो आपको पता है वो पूछे तो ठीक है, नहीं पूछे तो यू नो इट, तो उन पे फोकस कीजिए, जो आपकी कमजोरियां हैं उनके ऊपर काम कीजिए। आपको एक बात एक समझ में नहीं आ रहा है तो मत सोचिए कि मेरे पास वाले को समझ आया नहीं आया, सामने वाले को समझ आया, आप पूछिए कि सर प्रॉपरली पूछिए, आई हैव अ डाउट, राइट, और मेक श्योर कि वो डाउट आपका क्लियर हो, आप समझ जाएं उस चीज़ को। और उसके लिए ज़रूरी है कि क्वेश्चन क्या पूछें, उसके लिए जो चैप्टर कल पढ़ाया जाने वाला है उसको खुद पढ़ के जाइए, एंड देन आके उसको एक बार वापस पढ़िए, आप देखेंगे आपके अंडरस्टैंडिंग में बहुत फिनोमिनल डिफरेंस आ गया है। फ्रेंड्स, स्टूडेंट्स, आप डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स को, आप इकोनॉमिक्स को, आप ज्योग्राफी को, आप हिस्ट्री को बहुत सीरियसली लीजिए, ये आपका इतना होलिस्टिक डेवलपमेंट आपका ये करेगा, ट्रस्ट मी, मेरे पे ट्रस्ट कीजिए, राइट।
एंड बिसाइड्स जितने भी क्वेश्चन आपके इसके अलावा आते हैं दिमाग में, आपके सिलेबस के अलावा या कहीं भी आपको किसी तरह का डाउट है, आई एम ऑलवेज देयर विद यू, आई प्रॉमिस। ठीक है, कुछ भी प्रॉब्लम होता है किसी तरह का, इफ़ यू आर इन क्रॉस रोड इन योर लाइफ, जस्ट गिव मी अ कॉल, व्हाट्सएप मी, पेरेंट्स के फ़ोन से ही फ़ोन कर दीजिए, मैं फ्री होऊंगा, आई विल गेट बैक टू यू, वी विल डिस्कस। राइट, किसी तरह का कोई डाउट है, कहीं कोई प्रॉब्लम है, अपने टीचर्स के साथ रहिए और उनकी बातें सुनिए। एंड ये वीडियो लंबा होता चला जा रहा है, विल क्योंकि आई जस्ट गेट कैरिड अवे, सॉरी। नाउ एनालिटिकल कैपेसिटी के ऊपर हम अगली बार बात करेंगे, जिस जो मेरा फेवरेट टॉपिक है, जो आपके लिए जो है आई मीन पैरामाउंट, मोस्ट इम्पॉर्टेंट। राइट, हम उस पर बात करेंगे। एंड फॉर नाउ गुड बाय एंड टेक गुड केयर ऑफ़ योरसेल्फ। और एक अच्छे सिटीजन तभी बन सकते हैं आप, अभी के डेट में आप देशभक्ति दिखाइए घर में रह के, ठीक है, एंड पेरेंट्स को मदद करके, उनको परेशान नहीं करके, मदर को किचन में हेल्प करके, गर्ल्स हैं तो लड़के भी हैं अगर जहाँ तक हो सके, घर को साफ रख के। एंड मेरी तरफ से काम है वो ये है कि कोशिश कीजिए कि रोज़ 5 इंग्लिश के वर्ड सीखिए, नॉट दैट डिफ़िकल्ट। राइट, उसको सीखिए, उसको इस्तेमाल कीजिए। सारा टाइम आप पबजी खेलिए, लूडो खेलिए, ठीक है, सॉल्व दैट, बट आप लर्निंग को भी एक फ़न बनाइए। आप देखेंगे कि रोज़ 5 वर्ड अगर आप सीखेंगे ना, 6 महीने में आप यहाँ से यहाँ पहुँच जाएंगे। राइट, और इतना बड़ा एक टूल है आपका कम्युनिकेशन, हम इस पर बात करेंगे कभी, ठीक है। फॉर नाउ यू जस्ट टेक गुड केयर ऑफ़ योरसेल्फ, गॉड ब्लेस यू, बाय बाय, टेक केयर, सी यू सून।